तो हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार स्वागत करता हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज मैं और मेरी वाइफ जा रहे हैं चिड़ियाघर पटना का। तो वीडियो पे अंत तक बने रहिएगा और वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो चलते हैं चिड़ियाघर और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए अभी हम लोग निकल चुके हैं घर से। तो अभी चलते हैं, ऑटो पकड़ते हैं। ऑटो से पहले मुझे बस स्टैंड जाना होगा। बस स्टैंड जाने के बाद फिर वहाँ से चिड़ियाघर के लिए ऑटो मिलेगा। तो वीडियो पे बने रहिएगा अंत तक। तो देखिए अभी बस स्टैंड से चिड़ियाघर के लिए ऑटो पकड़ना होगा। तो ब्लॉग पे अंत तक बने रहिएगा।